जय हिंद फ्रेंड, झा डीकेवी फुल जानकारी चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए आज जानते हैं ही कब्ज यानी कि हिचकी क्यों होता है और किसके कारण होता है। ठीक है, आइए जानते हैं। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन प्रतिवर्धी क्रिया हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने हमें हिचकी आती है। ज्यादातर केसेस में यह 1, 2 या 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी यह लगातार 1 घंटा या इससे भी ज्यादा देर हो सकती है। ठीक है, केसेस इसका कारण क्यों होता है। ठीक है, अल्कोहल या अत्यधिक कार्बोनेटेड फूड का सेवन, ओवर डाइट, अधिक भोजन करना या खाना जल्दी जल्दी खाना। ठीक है, स्पाइसी फूड का ज्यादा सेवन, अत्यधिक तनाव या उत्तेजन अथवा स्मोकिंग आदि हो सकते हैं। ठीक है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंडीशन, खड़ा होना। ठीक है, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज होना, ट्यूमर या इन्फेक्शन, संक्रमण। ठीक है, किसी नर्व का डैमेज होना, कई बार कुछ दवा से भी हो सकती है। ठीक है, ट्रीटमेंट, इसका जानिए ट्रीटमेंट जानते हैं। ठीक है, कुछ मिनट की हिचकियां स्वतः ठीक हो जाती है, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज्यादा हो तो इसका उपचार किया जाना चाहिए। ठीक है, ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडे पानी के गरारे किए जा सकते हैं, या बर्फ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी बंद हो जाएगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक एक घुट लेकर पीना जाना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा गहरी सांस ले और सांसों के थाम कर रखा जाए, मुंह और नाक से सांस बाहर ना निकल पाए, इससे ब्लड में CO2 ठीक है की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके वजह से माइंड डिस्ट्रैक्ट होती है और हिक्स बंद हो जाती है। इससे 3 से 4 बार बंद किया जाना चाहिए। ठीक है, अगर घरेलू उपाय से सही नहीं हो तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए। ठीक है, तो आइए जानते हैं। सिरप रीट एनास्थेटिक विथ एंटासिड सस्पेंशन। ठीक है, सिरप एसी कैन 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार दी जा सकती है। ठीक है, टैबलेट डॉटिन DS डोटाविन 80 mg सुबह शाम दी जा सकती है, ताकि हिक्स की वजह से पेट में तकलीफ ना हो। इसके अलावा मसल्स रिलैक्सेंट के लिए टैबलेट लायोफेन बैक्लोफेन 10 mg सुबह शाम दिया जाना चाहिए। अगर उपयुक्त ट्रीटमेंट से आराम ना मिले तो इंजेक्शन का उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, इंजेक्शन डोटिन 2 mg, डोटाविन हाइड्रोक्लोराइड 40 mg IM लगाया जाना चाहिए। ठीक है, इंजेक्शन मेगाटिल क्लोप्रामाइजिन 50 mg 2 ml IM लगाया जाना चाहिए। साथ में टैबलेट क्लोप्रामाइजिन सुबह शाम दी जा सकती है। ठीक है, मेगाटिल और क्लोजिन दोनों एक ही कंपोजिशन है। ठीक है, क्लोप्रामाइजिन और ये भी क्लोप्रामाइजिन है। ठीक है, ये दे सकते हैं या ये दे सकते हैं, दोनों सेम ही है। ठीक है।